हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और आप देख रहे हो एमके इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आप देख सकते हो मेरे पास एक स्टूडियो मास्टर का एक मिक्सर आया है, जो कि ये इसका प्रॉब्लम है। साउंड देने से साउंड फटा फटा हुआ आ रहा था। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं जब सीरीज में कनेक्ट कर दिया तो कुछ देर बाद आप देख सकते हो यहाँ पे पावर एलईडी तो आया है अभी, और कुछ देर बाद ये जो सीरीज लैम्प है 200 वाट का, आप देख सकते हो कैसा फ्लिकरिंग कर रहा था। और आपको आप फिर से दिखाऊंगा, आप देख सकते हो ऐसा कर रहा था। और उस टाइम पावर में भी प्रॉब्लम आ रहा था, ऐसा कर रहा था। तो शॉर्टिंग दिखा रहा था। तो खोल के चेक करते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे है। तो जो कस्टमर है उसने मेरे को बताया कि इसमें जब थोड़ा ज़्यादा वॉल्यूम दे दोगी तो साउंड फटा फटा हुआ आ रहा था, और एकदम कम वॉल्यूम में ठीक चल रहा था। ऐसा कुछ प्रॉब्लम मेरे को बताया। तो मैंने जब सीरीज में डाल के चेक किया तो ऐसा प्रॉब्लम दिखाई दे रहा था। तो शायद इसका पावर सप्लाई में कोई प्रॉब्लम हो सकता है। तो और देखते हैं क्या है, खोल के पहले तो खोल लेते हैं। तो देख सकते हो दोस्तों, मैंने खोल लिया और आप देख सकते हो इसमें पावर सप्लाई जो है पहले से ही काम किया हुआ है। किसी भाई ने, टेक्नीशियन भाई ने इसमें ये जो मॉसफेट शॉर्ट हुआ था और मॉसफेट ड्राइवर भी ख़राब हुआ था, इसलिए ये जो मॉड्यूल अलग से मिलता है वो लगा दिया है, जो कि इसमें ठीक से काम नहीं करेगा, फिर भी लगा दिया। तो देखते हैं। ये 29-3 करके एक मॉड्यूल है, वो लगा दिया था। तो देखते हैं इसमें पास्ट ये अलग और एक मॉड्यूल मिलता है, वो लगाना चाहिए था, जो कि 524 एक नंबर मॉडल होता है। 5 to 24 वोल्ट का एक मॉड्यूल होता है, वो लगाना चाहिए था। लेकिन इसमें 29-3 मॉडल करके लगा दिया, जो कि इसमें CRT टीवी में लगता है ये मॉडल ज़्यादातर। तो इसमें लगा दिया तो कोई बात नहीं, चलेगा। तो इसमें थोड़ा प्रॉब्लम होता है। अगर पहले ही मेरे पास आया हुआ था ये होगा, तो मैं ये इसका अलग से जो ओरिजिनल मॉसफेट होता है उसको ही रेडी कर देता। तो अभी तो नहीं है, उसमें मॉसफेट भी नहीं है और मॉसफेट का हीटसिंक भी नहीं है, खुला हुआ है। तो कोई बात नहीं, अभी इसको ही रिपेयरिंग करेंगे। देखते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे है। तो आप देख सकते हो इसमें जो प्रॉब्लम था, इस पावर सप्लाई का ही प्रॉब्लम होगा, इसीलिए ओवरलोड ले रहा था। 200 वाट का बल्ब जलना, ये उतना लोड नहीं लेता है मिक्सर। इसका ज़्यादातर 25 से 30 वाट तक लोड ले सकता है, उसके ऊपर नहीं होगा। तो देखते हैं कनेक्शन कैसे कर दिया। तो आप देख सकते हो इसका जो ड्राइवर बोर्ड लगा हुआ है अलग से, ये ये देख सकते हो ब्लास्ट हो गया था, इसलिए ये मिला नहीं इसको, इसलिए मॉसफेट की जगह पे ये मॉड्यूल लगा दिया है। तो कोई बात नहीं, अभी हम इसका एक्स्ट्रा खर्चा नहीं करेंगे, उसी से काम चला देंगे। क्योंकि जो कस्टमर है उसने बताया मेरे को कि उतना ज़्यादा खर्चा नहीं करने का। तो आप देख सकते हो इसका जो कैपेसिटर है ये नीचे से लीकेज हो गया था, इसीलिए ऐसा प्रॉब्लम हो रहा था। तो आप देख सकते हो नीचे से जो ऑयल है, ऑयल लीक किया। तो अभी इसमें कैपेसिटर नया लगा देंगे, तो मेरे ख्याल से हो जाना चाहिए ये। इसका कैपेसिटर अगर आपका प्रॉब्लम हो जाए तो ऐसा प्रॉब्लम होता है। और इसका जो कैपेसिटर पहले से ही ख़राब हुआ था, इसीलिए वो जो ड्राइवर सेक्शन है वो ख़राब हो गया था। तो आप देख सकते हो इसका नंबर 47UF 450 वोल्ट। तो वो जो टेक्नीशियन भाई था वो तो लगाया नहीं, ऐसे ही लगा दिया। ये जो मॉड्यूल है ऊपर ही लगा दिया था, पहले से ही इसका कैपेसिटर ख़राब हुआ था, इसलिए वो जो मॉसफेट था वो चला गया, इसीलिए अभी साउंड फाट रहा था। तो मैंने जब चेक किया तो मेरे को पहले ही पता चल गया था ये
जो कैपेसिटर है ये ख़राब हो सकता है, उसीलिए मॉसफेट ये अगर ये कैपेसिटर अगर ख़राब मिले आपको, तो अगर आपका मॉसफेट ख़राब हो जाए और जो ड्राइव आईसी भी शॉर्ट हो जाए, तो आप पहले इसको कैपेसिटर को खोल के चेक करना इसका एमएफडी ठीक है कि नहीं। उसके बाद मॉड्यूल लगाओ या तो फिर ओरिजिनल मॉसफेट ही लगाओ, तो आपको चेक करके देखना चाहिए, उसके बाद ही मॉड्यूल या तो फिर मॉसफेट लगा सकते हो। नहीं तो आपका अगर ओरिजिनल लगाओगी, ओरिजिनल सेटिंग करोगी, तो फिर भी ये मॉसफेट शॉर्ट हो जाएगा, या तो फिर मॉड्यूल लगा दोगे, मॉड्यूल भी प्रॉब्लम करेगा आपका। तो देख सकते हो मैंने कैपेसिटर को रिप्लेस कर दिया, क्योंकि इसका अगर वोल्टेज ठीक से नहीं होगा तो ये जो मॉड्यूल है ये ज़्यादा वाट लोड लेगा और आउटपुट सप्लाई में उतना वोल्टेज कांस्टेंट नहीं देगा। आप देख सकते हो मैंने कैपेसिटर को चेंज कर दिया। अभी फिटिंग करके आपको चेक करके दिखाता हूँ लोड लेता है कि नहीं, और साउंड भी सुना के देखता हूँ आपको। और दोस्तों, अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक शेयर कमेंट कर देना, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ। तो आप देख सकते हो मैं SMPS को रेडी कर दिया। अगर दोस्तों किसी भाई का अगर मेरे आसपास होगा, तो आपका पावर सप्लाई ख़राब हो, ऐसे कुछ ख़राब हो जाए, तो मेरे साथ कांटेक्ट करके मेरे के पास भेज सकते हो, मैं रिपेयर करके भेज दूंगा। तो पहले आप कमेंट करके मेरे को कांटेक्ट करना, उसके बाद मैं आपको नंबर दे दूंगा। तो उस नंबर पे आप कांटेक्ट करके मेरे पास फ़ोटो भेज देना पहले, उसके बाद मैं देखूंगा। अगर मेरे पास वो चीज़ रेडी है तो मैं आपको बता दूंगा, और रेडी हो तो आप भेज सकते हो मेरे पास, मैं रिपेयर करके भेज दूंगा। कोई भी SMPS हो आपका, अगर आपको मार्केट में नहीं मिल रहा है और आपको वही चाहिए, तो आप मेरे पास भेज सकते हो, मैं ओरिजिनल की तरह बना दूंगा आपको। ये मॉड्यूल इतना बड़ा मॉड्यूल नहीं है मेरे पास, मेरे पास छोटा मॉड्यूल होता है, और ओरिजिनल मॉसफेट में ही आपको लगा दूंगा मैं। अगर किसी भाई को प्रॉब्लम हो रहा है SMPS में, तो आप मेरे पास भेज सकते हो, और खुद लेके भी आ सकते हो, रेडी करके ले जा सकते हो। तो आप कमेंट में बताना मेरे को, मैं फ़ोन नंबर दे दूंगा आपको। और ये जो भाई पहले लगाया था, अगर पहले ऐसा नहीं लगा हुआ था होता, तो मैं इसको अभी ठीक से रेडी कर देता। तो जो कस्टमर है वो पहले बताया मेरे को, जो मैं किसी के पास ठीक किया, लेकिन वो उसी दिन से साउंड फटा फटा हुआ आ रहा था, और ज़्यादा वॉल्यूम दे देते हैं तो साउंड प्रॉब्लम आ जाता है। तो उसके बाद मेरे पास लेके आया कि ऐसा प्रॉब्लम है, तो मैं लोड सीरीज लाइन में चेक किया, तो 200 वाट का बल्ब कैसा फ्लिकरिंग कर रहा था आप देख सकते थे। तो मैंने खोल के अभी चेक किया, अभी तो मेरे को सही लग रहा है, और मैंने वोल्टेज को भी चेक किया, ठीक है। तो अभी लगा के आपको चेक कराता हूँ और साउंड भी सुनाता हूँ, फुल वॉल्यूम देके भी दिखाता हूँ। और दोस्तों, ये एम्पलीफायर कोई भी चीज़ आप रिपेयर नहीं कर सकते हो तो मेरे पास भेज सकते हो। अगर प्रॉपर आपके पास कोई टेक्नीशियन भाई ने ना हो, तो मेरे पास भेज सकते हो। तो मेरे मेरे को कमेंट करके आप बता सकते हो, या तो फिर मैं कमेंट करके आपको फ़ोन नंबर दे दूंगा, मेरे साथ बात कर सकते हो। तो दोस्तों देख सकते हो ये जो मिक्सचर है, स्टूडियो मास्टर का मिक्सचर है। तो अभी इसको लगा के लाइन दे के आपको चेक कराता हूँ। तो पावर सप्लाई को तो मैंने रिपेयर कर दिया। तो आपको नाट लगा के सेट करके चेक कराता हूँ।
और कोई भी एम्पलीफायर हो आपका पास नहीं हो रहा है, इधर उधर नहीं हो रहा है, तो मेरे पास भेज सकते हो। मैं रेडी कर सकता हूँ आपके लिए। तो देख सकते हो मैं नाट सेट कर रहा हूँ। नाट को लगाना चाहिए ठीक से, नहीं तो ये एक साइड ऊपर होके रहे तो खराब दिखा देगा इसको। तो और दोस्तों मेरा हिंदी उतना भी अच्छा नहीं है, फिर भी मैं आप लोगों के लिए कोशिश कर रहा हूँ, तो आप समझ सकते हो मैं क्या बोल रहा हूँ। तो आप देख सकते हो मैं नाट लगा दिया और मैं कनेक्शन भी कर दिया। तो अभी चालू करके आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हो मैं सीरीज में लाइन लगा दिया और आप देख सकते हो ये रेडी हो गया है। और अभी साउंड भी सुन सकते हो आप देख सकते हो। मैं आपको साउंड सुनाता हूँ। तो देख सकते हो पावर आ गया। और जो दोस्तों इसका जो ये लेवल लाइट है उसका आईसी ख़राब है, तो कस्टमर ने मेरे को बताया वो नहीं चाहिए, तो इसलिए मैंने छोड़ दिया। तो आप देख सकते हो दोस्तों, आप साउंड सुन सकते हो कैसे साउंड आ रहा है, और फुल साउंड दे दिया मैंने। अभी देख सकते हो साउंड कैसे आ रहा है। ओके दोस्तों, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।